अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। ये हम आपको बताएंगे कि गीज़र अगर आपका चलता नहीं हो तो क्या मसला होता है। ये देखें, ये गीज़र चेक करने आए हैं, ये ऑन नहीं हो रहा। तो अभी हम इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। इसमें ज़्यादातर होता क्या है, ये आपकी कॉपर वायर जो है ये आगे से जल जाती है और फिर ये आग नहीं पकड़ती, पायलट आपका जलता नहीं है। ये इसके ऊपर वाली नाब भी लगा लें। इसको वापस पायलट पे करते हैं ताकि ये बटन जो है ये पुश हो जाए। ये देखें, जब भी आपने गीज़र ऑन करना है ये पायलट का बटन रुख अपनी तरफ करना है। ये देखें, इसकी ये कॉपर वायर जो है ये जली हुई है। ये अभी हम इसे चेंज करेंगे और फिर इसको ऑन करते हैं। जब आपने गीज़र ऑन करना है तो इसको पुश करना है, नीचे आग लगा देनी है। ये पायलट का बटन आपका सामने हो और ये बर्नर की जो नाब है ये आपका बटन इधर पीछे हो। फिर आपने इसको पुश करना है 15-20 सेकंड के लिए, नीचे आग लगा के और इसको पकड़ के रखना है पायलट पे रख के। फिर आपने इसको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद आपने इसको ऑन पे ले आना है और फिर ये नाब से आपने ऑन कर देना है, तो आपका बर्नर भी ऑन हो जाएगा। ठीक है। अगर ये चीज़ आपकी टिक टिक नहीं कर रही तो आपका जो है ये थर्मोस्टेट ऑटो नहीं करेगा। ये लाजमी इस तरह आवाज़ आनी चाहिए इसको, ये बंद और ऑन करते वक्त। तो चलो अभी हम ये कॉपर वायर चेंज करते हैं। ये कॉपर वायर है, ठीक है। जब इसका मुंह आगे से ख़राब हो जाता है, इसकी ये पिन जब आगे से ख़राब हो जाती है तो फिर ये आग नहीं पकड़ता पायलट। ठीक हो गया। अभी इसको चेंज करते हैं। ये लें जी, ये गीज़र आपका चल गया है, लेकिन ये रोशनी की वजह से जो है ना लाइट नज़र नहीं आ रही है, हल्की हल्की आ रही है बर्नर के नीचे। ये गौर से देखेंगे तो नज़र आएगी। ठीक हो गया। ये फिर मैं आपको थोड़ा बता दूं, ये भी देखें, ये कट सामने है तो अभी ये ऑन है, बर्नर ठीक हो गया। ये नाब भी ऑन है। अभी मैं इसको इधर से बंद करता हूँ तो बर्नर बंद हो जाएगा, फिर दोबारा ऑन होगा।